बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं पेशावर का सबसे मशहूर बीफ पुलाव मेवा छना पुलाव जिसे कहते हैं बहुत आसान तरीके से इंशाल्लाह आपको समझाएंगे बहुत ही मज़ेदार पुलाव है ऐसा पुलाव जिसके आगे जितने भी पुलाव और बिरयानी सारे पीके पड़ जाते हैं इन ही मज़े का होता है यहाँ के लोग इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस जैसी आसान रेसिपीज़ वक्ता फ़वकाता सबसे पहले मिला करे तो चलिए शुरू करते हैं बिसमी ये आपको नज़र आ रहा है हमने सेला चावल लिए एक किलो अच्छा ये हमने चिकपास यानी चने लिए आठ घंटे के लिए हमने इसे भिगो के रखे थे आठ घंटे बाद ये कंडीशन है तो जो राइस से, है सेला चावल है इसको हम अच्छी तरह से दो तीन दफ़ा वाश करेंगे सबसे पहले और वाश करने के बाद इसमें हम पानी डालकर इसको कम से कम तीन घंटे के लिए इसे हम सो के भिगो के रखेंगे एक साइड पर तो जो चोले हमने चने जो हमने आठ घंटे के लिए भिगो के रखे थे अभी हम इसे प्रेशर कुकर में बॉईल करेंगे तो इसमें हमने आधा चम्मच आधा टेबल स्पून नमक डाला है और दो ढाई कप हमने इसमें पानी डाला है और पंद्रह मिनट के लिए हमने इसे बॉयल कर लिए तो ये देखिए पंद्रह मिनट बाद ये अच्छी तरह से ये नरम हो गए बहुत ही ज़्यादा हम इसे नरम नहीं करेंगे और ये है काला किशमिश जिसे यहाँ पिछा में मेवा कहा जाता है तो 200 ग्राम हमने ये लिया ये भी शामिल करेंगे तो ये एक किलो हमने बीफ़ का गोश्त लिया इस तरह आडियो समेत आपके पास अगर मटन का हो कोई भी गोश हो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं गोश को हमने अच्छी तरह से धोया अभी ये प्रेशर कुकर लेंगे और सारा गोश इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और साथ ही हम लेसन का पेस्ट यानी गार्लिक पेस्ट वन टेबल स्पून हमने ये शामिल किया और इसके साथ ही हम नमक यानी सॉल्ट वन टेबल स्पून ये शामिल करेंगे और कोरेंडर जो कुटौ धनिया है ये भी एक टेबल स्पून हम शामिल करेंगे अच्छा टमाटर टमाटर टमाटो एक दाना इस तरह चार हिस्सों में हमने काट लिया है और साथ ही तकरीबन चार से पाँच अद हरी मिर्चें हमने ये शामिल किए और इसमें हम टोटल दो लीटर पानी शामिल करेंगे एक किलो चावल है तो दो लीटर हमने इसमें पानी शामिल किया है कुछ पानी इसमें ड्राई हो जाएगा और कुछ डेढ़ लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा जो यखनी इसकी बचेगी वो हम चावलों में शामिल करेंगे इसे हम तकरीबन बीस मिनट के लिए बॉयल करेंगे तो 15 से 20 मिनट के लिए ज़्यादा से नहीं हमने तकरीबन 15 मिनट से थोड़ा सा ज़्यादा के लिए बॉयल किया था तो ये तकरीबन 80 परसेंट हमने इस गोश्त को गलाना है एटी परसेंट तक हमने इसको बॉइल करना है इस बीफ को तो ये आपको नज़र आ रहा है हमने बहुत ज़्यादा क्योंकि चावलों को चावलों में भी हमने इस गोश्त को पकाना है तो वहाँ पर सही अच्छी तरह से ये चावलों में पक जाएगा और अच्छी तरह से नरम हो जाएगा तो साथ ही हम लेंगे एक पतीला हमने इसमें घी डाला है एक कप 250 ग्राम हमने इसमें घी डाला है आप कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और घी जैसे ही थोड़ा सा गर्म होता है तो तीन अदद छोटे से प्याज हमने लिए बारीक बारीक काट के और इस प्याज को हम डार्क कलर में ब्राउन करेंगे एकदम एकदम बिल्कुल डार्क कलर में और डार्क कलर में इसको ब्राउन करने के बाद इस प्याज को हम निकाल कर किसी चांदी की मदद से निकाल कर एक प्लेट में हम इसे पेलाएँगे कम से कम 10-15 मिनट के लिए रखेंगे पंखे के नीचे ताकि ये थोड़ा सा हार्ड सख्त हो जाए उसके बाद हम इसे कूटेंगे इस प्याज को तो जो बकाया घी है उसमें जो बॉयल किया हुआ एक किलो जो गोश्त था बीफ का हमने वो शामिल किया है तो गोश्त हमने इसमें डाल दिया पतीले में तकरीबन तीन मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे इस गोश्त को इस घी में तो तीन मिनट हो गए यहाँ पे जो हमने बॉयल किए हुए जो चिकपास थे जो छन्ने थे जिसे चोले भी कहा जाता है 200 ग्राम ये हमने शामिल किया इसमें और एक दो मिनट हम इसे भी इसको मिक्स करेंगे अल्टा पलटाएंगे इस चनों को भी और साथ ही तकरीबन 200 ग्राम से थोड़े से ज़्यादा ये किशमिश ब्लैक किशमिश जिसे पश्तों में मेवा कहा भी जाता है पिशा में अक्सर लोग इसे मेवा के नाम से जानते हैं अच्छा ये बीफ स्टॉक यानी यखनी जो गोश वाली यखनी जो बच गई थी ये हमने तकरीबन 1.6 लीटर हमने ये शामिल किए कुछ चान लेंगे इस तरह जो इसमें जो मसालों की वो हम इसमें बार गिरा देंगे इसमें डालेंगे नहीं सात कप ये यखनी बनती है सात कप तकरीबन डेढ़ लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा इस स्टेज पे हम एक टेबल स्पून के पीके वाला नमक है ये डाला है हमने और साथ ही दो टेबल स्पून पुलाव मसाला इसका लेंगे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे अगर पुलाव मसाला आपके पास ना हो तो कोई भी गरम मसाला अच्छी क्वालिटी का आप वो डाल सकते दो चम्मच और जो प्याज़ हमने गोल्डन ब्राउन करके जो अच्छी तरह से फ़्राई किए थे उसको हमने कूद लिया था वो प्याज़ हम इसमें शामिल करेंगे इसको एक अच्छा सा टेस्ट और एक अच्छा सा लुक देने के लिए तो इसके साथ ये जो हमारे जो पुलाव है चावल है बहुत ही डार्क कलर में इंशाल्लाह ज़बरदस्त और मज़ेदार कलर के ये बन जाएंगे तो इस स्टेज पे हम इसमें शामिल करेंगे जो हमने चावल तीन घंटों के लिए सो के रखे थे भिगो के रखे थे थ्री आवर्स के लिए वो हमने शामिल कर लिए थोड़ा सा इनको मिक्स करेंगे और इस स्टेज पे हम थोड़ा सा नमक चेक करेंगे कि नमक इसमें बराबर है शुरू में आप कोशिश कर लीजिए कि नमक कम डालिए तो नमक थोड़ा सा कम है तो तकरीबन आधा टेबल स्पून हमने इसमें नमक शामिल किया आधा टेबल स्पून ये हमने नमक शामिल किया है तो शुरू से आप कोशिश करें कि नमक आप कम डाल लीजिएगा कुछ एक टेबल स्पून नमक हमने यखनी में गोश के साथ डाला था एक टेबल स्पून हमने चावलों से थोड़ा सा पहले डाला था और आधा टेबल स्पून हमने अभी डाला ये पीके वाला नमक है अगर नमक तेज़ हो तो आप कम डाल लीजिएगा तकरीबन तीन चार मिनट के लिए तेज़ आंच पे हमने चार मिनट के लिए इसे कवर करके रख लिया है तो ये चार पाँच मिनट बाद हमने ढकना दोबारा हटा दिया है पाँच मिनट बाद तो ये देखिए पानी इसका तकरीबन तकरीबन ड्राई होने वाला है तो इस जो इसका पानी इसको मज़ीद हम ड्राई करेंगे ये आपको नज़र आ रहा है कि अभी भी तकरीबन दस परसेंट दस पंद्रह परसेंट इसमें पानी मौजूद है इसको भी हम ड्राई करेंगे तो ये देखिए माशाल्लाह से जो पानी अच्छी तरह से ड्राई हो गया थोड़ा सा एक पाँच परसेंट इसके अंदर होगा बस उसको हमने ड्राई नहीं करना अच्छा स्टेज पे हम इसको कवर करके रखेंगे और एक मोटा सा कपड़ा या दो तीन ते का करके इसे हम हल्की आँच पर तकरीबन तीस से चालीस मिनट के लिए हमने इसे पकाना है मोटे कपड़े से ढक के इसको कवर करें और 30 से 40 मिनट के लिए हल्की आंच पे आग के ऊपर आपने कुछ रखना है तो माशाल्लाह से ये 40 मिनट बाद हमने ये चेक किए तो ये हमारा जो मज़ेदार पिछौरी बीफ पुलाव मेवा चना पुलाव एकदम खाने के लिए रेडी है तो चलिए इसे हम डिश आउट कर लेते हैं तो ये देखिए माशाल्लाह से एक एक दाना किला किला दाना और बहुत ही ज़बरदस्त एक प्यारा एक ख़ूबसूरत सा कलर तो ये है पिशा मेवा चना पुलाव इंशाल्लाह बनाइए सबको किलाइए इंशाल्लाह सारे दा देंगे तो जाते जाते आपको एक दफ़ा फिर याद करें अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल अपना पिशा फूड सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शुक्रिया अल्लाह हाफिज़